नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल टेक डीसी में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, एक नई वीडियो में आपका स्वागत है। तो सिंपली आज हम बनाने वाले हैं एक वाटर हीटर। दोस्तों ये वाटर हीटर बहुत ही सस्ता है। तो सिंपली दोस्तों, हमें क्या क्या मटेरियल चाहिए हम आपको बता देते हैं। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें दोस्तों। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो इसे लाइक करना और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें दोस्तों। और कमेंट करके बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा दोस्तों। तो सिंपली वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों, हमारे पास एक पीवीसी पाइप है जो कि काफ़ी बड़ा पाइप है दोस्तों। और हमारे पास एक नाइक्रोम वायर की ये स्प्रिंग है दोस्तों। तो सिंपली दोस्तों, हमें एक ऐसा वायर ले लेना है। इन तीन चीज़ों की मदद से ही आज हम एक वाटर हीटर बनाने वाले हैं दोस्तों। तो सिंपली आपको बता देते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले हमें इस वायर को एक साइड से इस प्रकार से छील लेना है दोस्तों। आप देख सकते हैं मैंने इसे पहले से ही ऑलरेडी छील रखा है। तो सिंपली हमें क्या करना है दोस्तों, एक वायर को इसके साथ जॉइंट कर देना है। और हमें पीवीसी पाइप के भी यहाँ पे एक होल बना लेना है दोस्तों, और दूसरा होल यहीं पे बना लेना है। इसके दोनों साइड होल कर लीजिए दोस्तों आप। तो हमें क्या करना है दोस्तों, इसे इसके अंदर फिक्स करने से पहले इस वायर को हम इस पीवीसी पाइप के अंदर डाल लेते हैं दोस्तों। ये काफ़ी बड़ा है लेकिन बहुत ही अच्छी तरीके से वर्क करता है, और ये हमारे पीवीसी पाइप को भी कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगा दोस्तों। बस ध्यान ये रखना है कि कोई बच्चा इसमें हाथ ना डाले, क्योंकि दोस्तों इसमें करंट आता है। तो ये देख लीजिए दोस्तों, हमें एक वायर इसके अंदर से डालना है। तो ये करने के लिए हमें एक दूसरा वायर चाहिए होगा दोस्तों। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं मेरे पास ये धागा था, तो मैंने धागे को इस प्रकार से इस होल में डाल के यहाँ पे निकाल लिया है दोस्तों। तो सिंपली दोस्तों, अब छोटा सा काम रह गया है। हमें इस वायर को इसके अंदर डालना है। तो आप देख लीजिए दोस्तों, मैं इसे इसके अंदर डाल देता हूँ। तो आप देख सकते हैं ये बाहर आ चुका है। तो सिंपली दोस्तों, हमें एक वायर यहाँ से होकर निकालना है। तो उसके लिए दोस्तों हमें क्या करना होगा, इस वायर को इस धागे की सहायता से बांध देते हैं। ये देख लीजिए मैंने इसे बांध दिया है। अब सिंपली इस वायर को खींच लेते हैं दोस्तों। ये थोड़ा बहुत कठिन ज़रूर है, लेकिन ये हो जाने के बाद में हमारा वाटर हीटर काफ़ी अच्छे तरीके से वर्क करता है। तो ये देख लीजिए दोस्तों, मैंने इसे इसके अंदर से निकाल लिया है। तो सिंपली दोस्तों, अब हमें क्या करना है, इस स्प्रिंग को इसके चारों तरफ लगा देना है। तो उससे पहले दोस्तों, हमें इस नट को यहाँ पे लगाना है। नट को लगाने से पहले दोस्तों, हम इस वायर को इसके अंदर अच्छी तरीके से डाल देंगे। तो ये देखिए मैंने इसे इसके अंदर से निकाल लिया है। तो सिंपली अब हम इस स्प्रिंग को यहाँ से इस वायर की सहायता से बांध लेते हैं। देख लीजिए मैंने इसे इस प्रकार से फिक्स कर लिया है। तो सिंपली अब हम इस स्प्रिंग को इसके चारों तरफ राउंड राउंड लगा देंगे दोस्तों। इसे ज़्यादा पास पास भी मत लगाइएगा दोस्तों, वरना इसमें शॉर्ट सर्किट हो सकता है। और लास्ट में दोस्तों यहाँ पे हम इसे भी फिक्स कर देंगे। तो दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं, इसे एक बार दूर दूर कर दीजिए।
तो ये देख लीजिए दोस्तों, हमारा वाटर हीटर एकदम अच्छे तरीके से बन चुका है। तो सिंपली अब हम इसकी टेस्टिंग कर लेते हैं दोस्तों। तो दोस्तों देख लीजिए, मैंने एक बाल्टी भरकर पानी रख लिया है और ये हमारी रोड बन चुकी है। तो सिंपली अब हम इसे पानी के अंदर डाल देंगे दोस्तों। ये देखिए, बिल्कुल भी ये बाहर नहीं रहनी चाहिए दोस्तों, वरना ये हमारी रोड को प्रॉब्लम पहुंचा सकती है। दोस्तों हमने इस पीवीसी पाइप को इसलिए बड़ा रखा है ताकि अब हम इसे ऊपर से पकड़कर उठा सकें दोस्तों। ये बच्चों के लिए खतरनाक है दोस्तों, लेकिन ये सावधानी से यूज़ किया जाए तो काफ़ी अच्छा साबित होता है दोस्तों। तो सिंपली अब हम इसे पावर के साथ कनेक्ट कर देते हैं। तो दोस्तों हमने एक बोर्ड ले लिया है, तो सिंपली इन वायरों को बोर्ड के अंदर लगा देते हैं। ये देखिए दोस्तों, हमने इसे पावर के साथ कनेक्ट कर दिया है और इसके अंदर अभी से ही ये बबल्स क्रिएट होने लग गए हैं दोस्तों। आप लोग देख सकते हैं दोस्तों, ये काफ़ी अच्छे तरीके से वर्क कर रहा है दोस्तों। ये नाइक्रोम वायर है, तो ये बहुत ज़्यादा गर्म हो जाता है, तो इसे चालू स्थिति में बाहर मत निकालिएगा दोस्तों, वरना हमारा पीवीसी पाइप पूरा का पूरा ख़राब हो सकता है। तो देखिए दोस्तों, ये काफ़ी अच्छे तरीके से वर्क कर रहा है और पानी को भी काफ़ी अच्छे तरीके से ही ये उबाल रहा है। आप लोग देख सकते हैं दोस्तों, पानी में हलचल होना शुरू हो गई है। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमें कमेंट करके बताइए कि दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा। धन्यवाद।